Our next example of scanf functions. As we seen, by using scanf function we can read different types of informations. Although multiple values are separated by scanf either based on number of spaces or based on new line characters. For examples, suppose that if we want to reading information from a keyboard using scanf, to keyboard ke case mein data enter karne ke way kitne ho, first one. Suppose that agar aapko two numbers read karna, two numbers continuously bhi write karna possible like that, then press enter key. Here two numbers are separated by based on space. Another way, two numbers separately line mein bhi press karna possible, means first one entering 10, then press enter. After then next one entering 20, press enter. Is scanf function kabhi space or enter key ko kabhi bhi read nahi kare, means space or space and enter key kya is case mein separators or input separators. To testing this behavior of the scanf function we are writing this example here. As we see initially, first of all, जैसे इस प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन स्टार्ट हुआ, सबसे पहले परफॉर्म क्या हुआ, एस्टैब्लिशिंग लॉजिकल कनेक्शन विद कीबोर्ड, एस्टैब्लिशिंग लॉजिकल कनेक्शन विद कीबोर्ड इन द फॉर्म ऑफ बफर कॉल्ड एज एसटीडी इन, कॉल्ड एज एसटीडी इन. नेक्स्ट वन, आफ्टर दैट जैसे इस प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन स्टार्ट हुआ, सबसे पहले परफॉर्म क्या हो रहा है, एलोकेटिंग मेमोरी स्पेस फॉर लोकल वेरिएबल्स एक्स एंड वाई इन द फॉर्म ऑफ स्टैक मेमोरी वी आर क्रिएटिंग टू वेरिएबल्स, सपोज दैट एड्रेस इज 198 एंड सो ऑन, वेरिएबल एक्स एंड वेरिएबल वाई. नेक्स्ट वन, सेकेंड स्टेप, प्रिंट एफ. प्रिंट एफ के अकॉर्डिंग इसका वर्किंग क्या है, डिस्प्लेइंग आउटपुट डिस्प्लेइंग मैसेज ऑन द आउटपुट डिवाइस मॉनिटर, देयरफॉर वी आर रिप्रेजेंटिंग सम मॉनिटर हियर. फर्स्ट ऑफ ऑल एंटर फर्स्ट नंबर, देयरफॉर मैसेज प्रिंटेड एज एंटर फर्स्ट नंबर. विद द हेल्प ऑफ कीबोर्ड सपोज दैट वी आर राइटिंग समथिंग 10 एंड स्पेस 20. We are writing 10 space 20. इसे required कितने numbers हैं? Only one numbers. First one. In this case मैंने total two input press किए. After that enter key. Using keyboard. Keyboard के case में finally press कितने की हुए? One key zero key space two key zero then enter key. Therefore here we are stored ASCII value of one. ASCII value of zero space two zero then enter key like that. Initially cursor was pointing first byte. जैसे scanf function execute हो, scanf function immediately single integer number read करेगा from standard input of our called as std in. Here we are pressing 10 already. जैसे इस केस में 10 read हुआ, सबसे पहले read क्या हुआ 1 and 0, 1 0 then space read होने, just और cursor कहाँ set हो जाए on the next byte. Currently इससे read क्या हुआ, only 1 and 0. After 10 this value will be stored in place of location x. अगर x का address 100 space पर आसान क्या हो जाएगा, value as 10. Next one again after reading value for x, next one again enter second number. Next time फिर से message क्या display हो रहा है इस case में, enter second number. As we see in previous case buffer कैसा था, initially empty, इसलिए buffer empty था, इसलिए scanf function ने wait किया जब तक user के थ्रू कोई भी input number enter नहीं हुआ था. But in that case currently अभी buffer कैसा है, empty और non empty, buffer already कैसा है, buffer is non empty. Non empty तो इसका मतलब scanf function wait करेगा क्या, नहीं, without waiting it will directly reading existing input, means after displaying this message enter second number, जैसे ही scanf को चांस मिलेगा scanf directly read क्या कर लेगा, available characters 20 then enter key, enter key found होने के जस्ट बाद नहीं read करना स्टॉप कर देगा,
क्योंकि रिक्वायर्ड कितने इनपुट्स हैं करंटली ओनली वन, तो 20 रीड होने के बाद जस्ट आसानी का हो जाए इन प्लेस ऑफ एड्रेस ऑफ 5 विच इज 98 लोकेशन में फाइनली आसानी का हो जाएगा इनपुट एज 20। नेक्स्ट वन, इसके जस्ट और नेक्स्ट स्टेप क्या है, मीन सेकेंड टाइम इनपुट प्रेस करने के लिए कोई वेट नहीं करके बफर के अंदर ऑलरेडी इनपुट डेटा अवेलेबल था, बिकॉज प्रीवियस केस में एग्जैक्टली कितने नंबर एंटर किए, 2 नंबर्स। इन दैट केस डायरेक्टली क्या डिस्प्ले हो जाएगा, एक्स इक्वल्स टू परसेंट डी, वाई इक्वल्स टू परसेंट डी, एक्स के प्लेस पर रिप्लेस करेंगे करेंट वैल्यू ऑफ एक्स विच इज 10, सेम एज वाई के प्लेस पर रिप्लेस करेंगे करेंट वैल्यू ऑफ वाई विच इज 20, देन फर्स्ट परसेंट डी के प्लेस पर रिप्लेस होगा वैल्यू ऑफ एक्स एज इस फर्स्ट वैल्यू एज 10, सेकेंड परसेंट डी के प्लेस पर रिप्लेस करेंगे सेकेंड वैल्यू एज 20। फाइनल मैसेज क्या डिस्प्ले होगा से, एक्स इक्वल्स टू 10 कॉमा वाई इक्वल्स टू 20। दिस इज द रिजल्ट और आउटपुट दिस मैसेज। मीन्स इस केस में स्पेशल केस क्या था, मीन्स एज वी नो सिक्वेंसली मीन्स 1x1 नंबर रीड कर रहे थे इस केस में, तो 1x1 इस फर्स्ट टाइम मुझे प्रेस क्या करना था, ओनली सिंगल नंबर, नेक्स्ट टाइम एन अदर नंबर। इन्होंने फर्स्ट केस में मैंने दोनों नंबर पुट कर दिया, एक से ज्यादा नंबर पुट कर दिए, देन इस केस में फर्स्ट इनपुट के केस में स्कैन ऐप के थ्रू रीड किया हुआ था ओनली फर्स्ट नंबर, सेकेंड नंबर अभी भी एज ए अनरीड कैरेक्टर फाउंड हुआ था इनसाइड बफर, इसलिए सेकेंड टाइम में इसने रीड क्या किया ऑलरेडी एग्जिस्टिंग इनपुट डेटा, देयरफॉर इट doesn't wait for another input, it will directly reading existing character from standard input buffer std, therefore this is the final view of output device monitor regarding this example.